हेलो दोस्तों, ये हमारे पास स्पॉट लाइट है, 2 स्पॉट लाइट है, तो इसको हम रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम एक चाकू ले लेंगे, फिर उसके बाद इसका हम कवर को निकाल देंगे, तो ये हमारा निकल जाएगा। फिर दोस्तों इस बल्ब को हम बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों यहाँ पर एक बल्ब ख़राब हो गया है, तो इस ख़राब को बल्ब को दोस्तों इसको हम फोड़ देंगे और ख़राब कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर हम सोल्डिंग आयरन कर देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अभी हमारे पास ये सोल्डिंग आयरन है, इससे हम सोल्डिंग कर देंगे, दोनों आपस में जुड़ जाएगा, फिर ये हमारा बल्ब चालू हो जाएगा। तो दोस्तों अभी ये हो गया है, तो हमारे पास ये सीरीज बल्ब है, तो इसको हम लगा के चेक कर ले रहे हैं। तो ये हमारा अभी सही हो गया, तो इसको हम पैक कर देंगे। इसका बल्ब मार्केट में अलग से मिलता है दोस्तों 10-20 रुपए में। दोस्तों ये हमारा रेडी हो गया है, तो इसको हम चेक कर रहे हैं, तो ये हमारा सही है। ऐसे ही हम दूसरा स्पॉट लाइट को ठीक करेंगे। दोस्तों ये हमारे पास कवर है, तो इसको छुरी से निकाल देंगे कवर को। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक बल्ब खराब है, स्क्रू ड्राइवर से इस बल्ब को दोस्तों हम हटा देंगे। फिर उसके बाद हम सोल्डिंग आयरन कर देंगे, इसमें सोल्डिंग कर देंगे। ये हमारा रेडी हो गया स्पॉट लाइट।